अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ मेरे तमाम दोस्त खैर वफियात से होंगे। मोहम्मद यूसुफ बात करूँ बिस्मिल्लाह गोट फार्म और डेरा गादी खां से। सबसे पहले मैं अपने भाइयों का दोस्तों का दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ जो मेरे दोस्त मेरे भाई मेरी वीडियो दिलचस्पी से देखते हैं। तमाम अपने भाइयों का दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ। आज मेरे दोस्त मैं ना आपको एक बहुत ही ज़बरदस्त एक बड़ी लाट आपको मक्खी चीनी बकरियों की लाट अल्हम्दुलिल्लाह आपको दिखा रहा हूँ जो बकरियों की वैक्सीन हो चुकी है। वो बकरियां अल्हम्दुलिल्लाह आपको देने वाला हूँ इंतहाई और अच्छी बकरियां आपको मुनासिब देने वाला हूँ। आपको कोई भी अब परेशानी की ज़रूरत भी नहीं है। काफ़ी दोस्त कहते थे यार यूसुफ भाई हम मंडी से मंडी से खरीदते ना हम जानवर ना उनकी वैक्सीन नहीं हुई होती हम कामयाब नहीं हो सकते। मेरे दोस्त आज मैंने आपको मक्खी चीनी बकरियां आपको देने वाला हूँ ना मेरे भाई, इनकी अल्हम्दुलिल्लाह वैक्सीन हमने कर चुके हैं। इंशाल्लाह आपको इंतहाई और मुनासिब रेट पे दूंगा, लेकिन इसमें कोई भी ऐब नुक्स वाली नहीं है। अगर वैक्सीन आप जिसकी वैक्सीन आप हो चुकी है ना, अगर वो बकरियां रखेंगे ना आपको बहुत एक फ़ायदा ही होने वाला है मेरे भाई, बहुत ही फ़ायदा होगा। बकरी कभी बीमार भी नहीं होगी, लेकिन इनकी वैक्सीन हम कर चुके हैं। अगर ये लाट आप ख़रीदना चाहते हैं मक्खी चीनी टोटल जो है ना ये बकरियाँ मेरे भी 60 बकरियाँ, अगर ये 60 बकरियाँ आप लेना चाहते हैं 2 बकरे और बाकी जो है बकरियाँ टोटल मेरा बकरा समय 60 जानवर हो जाएंगे। अगर ये ख़रीदना चाहते हैं कल या परसों वाले दिन आप डेरा गादी खां बिस्मिल्लाह गोट फार्म पर आप आ जाएं। अगर लेट हो जाते हैं मेरे भाई आप लेट नहीं होना, जितना जल्दी हो सके आप ये उतना जल्दी करनी है मेरे भाई। आपको अच्छी बड़ी लाटें आपको मक्खी चीनी बकरियों की अल्हम्दुलिल्लाह स्पेशल लाटें अल्हम्दुलिल्लाह आपको मिलने वाली है। रेट भी मुनासिब, चीज़ भी साफ़ सुथरी। ये मैं आपको खाली करके मेरे भाई आपको दूंगा। अगर लगा गब्बन प्रेग्नेंट बकरियाँ हैं, कोई 3 महीने की भी है, 4 महीने की भी है, 2.5 महीने की भी है, 1.5 महीने की भी है, कोई ऐसी बकरियां भी हैं जो अभी नहीं क्रॉस हुई है। बकरे भी ये देखो आपके सामने हमने छोड़े हुए हैं बकरे मेरा माशाल्लाह आपके सामने। लेकिन आपको इतना रेट मुनासिब दूंगा ना, इसमें बकरी जो है 70 kg वाली भी है, 60 kg वाली भी है, 50 kg वाली भी है, 45 kg वाली भी है। लेकिन इसमें खट्टा मक्खी चीनी कलर आएगा और लाल मक्खी चीनी कलर आएगा और ब्लैक कलर इसमें मौजूद नहीं है। बाकी बकरियों का पहला सुबह दूसरा सुबह है। जो मेरा दोस्त खुश नसीब इस चीज़ की फार्मिंग करना चाहता है ना वो मुझसे जितना जल्दी हो सके रब्ता करे। इंशाल्लाह सस्ती बकरियां लेके जाएं इंतहाई मुनासिब मेरे भाई। 5 तो 7 हज़ार मेरे पास बकरी सस्ती होती है मेरे भाई, क्योंकि आप दोस्तों की सपोर्ट के साथ अलहमदुलिल्लाह मेरे पास काफ़ी बकरियां हैं। क्योंकि वैसे भी काम भी मैं ना विरासत से काम कर रहा हूँ, हर तरह की यहाँ से आपको बकरियाँ मिलेगी। किसी भी तरह की आपको बकरियाँ आपको चाहिए ना आपको उसी तरह के मेरे भाई आपको डेरा गादी खां बिस्मिल्लाह गोट फार्म से आपको बकरियां मिलेंगी। लेकिन वैसे मेरे भाई ये जो बकरियां हैं ना अपना खर्चा खुद निकाल लेती हैं। वो कैसे? अल्हम्दुलिल्लाह इनका अच्छा ठीक ठाक खासा इनका दूध होता है, इनका खर्चा वहाँ से भी पूरा हो जाता है। आपकी जेब से कोई भी खर्चा नहीं लगेगा, क्या ठंडा इलाका हो क्या गर्म इलाका हो, आप इनको आसानी से मेरे भाई इन बकरियों को रख सकते हैं। अगर आप कार्गो करवाना चाहते हैं कार्गो भी करवा सकते हैं। उसका यही सीन होगा मेरे भाई, पेमेंट मुझे क्लियर करेंगे फिर मैं आपको कार्गो भेजूँगा। और ज़्यादा बेहतर ये खुद आ जाए आप देखभाल के चीज़ लेके जाएँ, उसमें ज़्यादा फ़ायदा यही होगा। मैं अपने दोस्तों को भाइयों को कहता हूँ मेरे भाई खुद आ जाए आप देखभाल के चीज़ लेके जाएँ। अगर 2 बकरियाँ चाहिए 5 बजे, अगर इसमें कोई पसंद भी आती है ना आप उनका स्क्रीनशॉट वगैरह लेके मुझे सेंड करें, उनका मैं अलग से भी रेट आपको बता दूंगा। एक मैं इसी तरह की कल भी वीडियो मेरे भाई मैं आपको दिखाया था, लेकिन वो भी आप दोस्तों की सपोर्ट के साथ मैंने 55 बकरी दिखाई थी, वो तमाम की तमाम सेल हो गए। उसके बाद ये 60 बकरी मैं आपको दिखा रहा हूँ माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ही लाजवाब क्वालिटी की है मेरे भाई। ऊपर मेरा नंबर मौजूद है, आप इस नंबर पर कॉल या व्हाट्सएप करें, फ़ौरन ऑर्डर करें, सस्ती बकरियाँ लें। अगर इससे अलावा किसी भी तरह की बकरियाँ चाहिए, अबलक चाहिए, राजमपुरी चाहिए, बीटल चाहिए, मक्खी चीनी चाहिए, तमाम क्वालिटी अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान की बराबरी कैगी चाहिए, जितनी भी पाकिस्तान की क्वालिटी है ना अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास बिल्कुल मौजूद है। आप आएँ हमें खिदमत करने का मौका दें, सस्ती बकरियाँ लेके जाएँ। और ये देखिए मैं आपको इनका रेट वगैरह मेरा भी मैं आपको शेयर करता हूँ, इंतहाई मुनासिब रेट शेयर करता हूँ। इंशाल्लाह जब रेट सुनेगा इंशाल्लाह आपका दिल भी खुश हो जाएगा मेरा भाई। रेट इंतहाई बिल्कुल मुनासिब है मेरा भाई। इनका जो रेट आपको पूरी लाट अगर उठाएंगे एक रेट होगा। अगर कहते हैं यार इससे भी हम इसमें चंद बकरियां लेते हैं कि उनका क्या रेट हो, फिर उनका रेट मेरे भाई रेट का साफ बात है फ़र्क ही हो जाएगा। बाकी इनका रेट आपको मेरे भाई देने वाला हूँ सिर्फ आपको इंतहाई मुनासिब कितना, सिर्फ 33 हज़ार के हिसाब से। 33 हज़ार के हिसाब से जो मेरा दोस्त खुश नसीब मुझे ऑर्डर करना चाहता है कॉल करें, व्हाट्सअप करें,
सस्ते मुनासिब लाट आप उठाए। अगर 1-2 दिन में नहीं भी पहुंच सकते, आप में टोकन और बैन लगवा के आप लाट के लाट आप बुक करवा सकते हैं, आप रुकवा भी सकते हैं भाई। ठीक है जो मैंने उम्मीद है मैंने आपको अच्छी बातें की होगी। अगर आपने मेरा यूट्यूब चैनल बिस्मिल्लाह गफ्फार फार्म चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हुआ, आप मेरा चैनल सब्सक्राइब करें, साथ ही घंटे के निशान को प्रेस करके ऑल पे कर लें, तो मज़ेदार वीडियो मैं अपने भाइयों को दोस्तों को दिलचस्पी से दिखाता रहूँ। ठीक है मेरे दोस्त, हमें दी गई इजाज़त, हम नेक्स्ट वीडियो में हम अपने भाइयों को मिलेंगे।